हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रियंका। आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। और आप देख रहे हैं ये अड़हुल का पेड़ है। आपको चिड़ियों की चहचहाने की आवाज़ जा रही होगी ना, इससे अच्छा तो कोई और सॉन्ग हो ही नहीं सकता है। ये सॉन्ग तो लाजवाब है, ये नेचर की ब्यूटी। चलिए बढ़ते हैं अगले फूल की तरफ। ये देखिए, ये तो इन सारे जितने भी मैंने आपको जितनी भी वैरायटी दिखाई है, इन सब से ये हटके है। ये है इसकी कली। ये भी सॉन्ग आपको मेरे जैसे अच्छे लगते होंगे। मोर की आवाज़ उड़ गई इसकी ये 3 अंडे। घोंसला कितना प्यारा बनाया हुआ है इसने, देख रहे हैं। चलिए अब इनसे बड़े बेबीज़ को दिखाते हैं हम आपको। ये है द्वार, ये है हमारा द्वार है, ये हमारा द्वार है। ये मोर पंखी के पेड़ है। और ऊपर बैठा है पिजियन। चलिए फिर हम दिखाई देते हैं अब आपको। ये दोनों सो रहे हैं, जैसे माँ आएगी तुरंत दोनों जगेंगे। आप देख रहे हैं मुँह में चारा रखी है माँ। कर रही थी ना, तो ये मुझे दिखे। फिर मैंने कटिंग करना बंद कर दिया और सूखे हुए जो कटिंग किए हुए क्लिप्स थे, इसको मैंने इससे ढक दिया। आप देख रहे हैं ये 3 है। कितने प्यारे हैं। अभी हमें लगता है 2-3 दिन में अंडे निकले हुए, अंडों से बाहर निकलेंगे। देख रहे हैं, भगवान इन सबका जीवन आयु लंबा करे, इन्हें कुछ ना हो।
ये सॉन्ग तो निराला है, जिसे स्वयं भगवान ने बना डाला है। थैंक यू।